इस आदमी ने इस टाइगर को चप्पल से मारा, फिर भी ये टाइगर बिल्कुल चुप रहा, बिल्कुल शांत रहा, क्योंकि जानते हो इस मालिक ने इसे बचपन से अपने साथ में रखा, अपने साथ पाला, फिर दूध पिलाया, अपने बेड में सोना, एक साथ नहाना, सब कुछ किया। इसलिए ये टाइगर अब इसका पोष बन गया। अब ये इसके साथ हमेशा खेलता रहता है और इनकी बहुत सारी एक साथ ब्यूटीफुल सीन है। आप खुद ही देख लीजिए कैसे कैसे ये लोग खेलते हैं, नहाते हैं, उसके बाद क्लाई जंपिंग करते हैं, सब कुछ एक साथ करते हैं। सब्सक्राइब किए बिना मत जाना।